क्या भारत में खांसी के सिरप का क्वालिटी टेस्ट होता भी है? भारत में हर सिरप या दवा को मार्केट में आने से पहले सीडीएसएसयू यानी सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के नियमों का पालन करना पड़ता है। मैन्युफैक्चरर्स अपनी लैब रिपोर्ट्स जमा करते हैं और सरकारी लैब्स कुछ रैंडम बैचेस का टेस्ट करती हैं। इस प्रक्रिया को कहा जाता है पोस्ट मार्केट सर्विलांस। लेकिन दिक्कत तब होती है जब कोई बैच टेस्ट के लिए चुना ही नहीं जाता या छोटी कंपनियां सिर्फ अपनी आंतरिक रिपोर्ट्स पर ही भरोसा करती हैं। इसी वजह से कुछ सिर्फ क्वालिटी चेक से निकलकर मार्केट में पहुंच जाते हैं, जैसा कि WHO की हाल की रिपोर्ट में बताया गया था। अब सरकार ने नया नियम बनाया है, जो भी सिर्फ एक्सपोर्ट होंगे उनका WHO सर्टिफाइड लैब में टेस्ट अनिवार्य होगा और राज्य स्तरीय लैब्स की मॉनिटरिंग भी बढ़ाई गई है। मतलब सिस्टम बेहतर हो रहा है, लेकिन जागरूकता अब भी सबसे जरूरी है। अगर आपको लगता है ये जानकारी और लोगों तक पहुंचनी चाहिए तो इस वीडियो को शेयर करें, अपनी स्टोरी में डालें और कमेंट करें।